बजीज बर्ड के बेबी को टेम करके दिखाओ। आप लोगों ने इतना ज्यादा कमेंट किया है, क्या ही बोलूं। तो मैं आज सुबह सुबह निकल जाता हूँ बजीज बर्ड के बेबी को कलेक्ट करने के लिए। लेकिन मेरा तो किस्मत ही खराब है। जैसे ही मैं बजीज बर्ड के ब्रीडिंग सेटअप में जाता हूँ तो देखता हूँ कि एक भी हैंड फीडिंग बेबी अवेलेबल नहीं है। सारे बर्ड्स एग ले करके बैठे हुए हैं। सो फिलहाल तो मुझे बजीज बर्ड का बेबी कलेक्ट करने के लिए 1 मंथ वेट करना होगा। और दोस्तों मैंने जो रिसेंटली बजीज बर्ड कलेक्ट किया था उनका अभी भी एज नहीं हुआ है, वो अभी बेबी है, तो उनको तो अभी थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। और दोस्तों मैं जो ग्लव्स पहन के बर्ड्स पकड़ता हूँ, आप में से बहुत सारे लोग उसका लिंक मांग रहे थे, तो मैंने वीडियो के लेफ्ट साइड में ग्लव्स को टैग कर दिया है। आप लोग एक बार जरूर चेक कर लेना।